दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे इस एनवीरा एजुकेशन के यूट्यूब चैनल पर। और मैं संपत लेड़ आप सभी के लिए यहाँ पर आज सुबह की बहुत शानदार अपडेट लेके हाजिर हो चुका हूँ। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि कल आपके लिए जो है आरएसएम एसएसबी बोर्ड अधिकारी जो आपके आलोक राज जी हैं उनके द्वारा आपको ट्वीट के माध्यम से एक आपसे राय ली गई थी कि फिर सूचना सही की टाइपिंग के लिए आप कितना जो है समय यहाँ पर पर्याप्त मानते हैं। तो उसको लेकर बहुत सारे कैंडिडेट ने जो है इस पर अपना रिव्यू दिया था पोल के माध्यम से, और उस पर वापस इनकी आज क्या प्रतिक्रिया आई है, इनके द्वारा कितना टाइम दिया जाना है उसको लेकर देखो यहाँ पर। ये कल आपके एक ट्वीट मिला था जिसके अंदर आपसे टाइम मांगा गया था 30 दिन को लेकर, 45 दिन को लेकर, 60 दिन को लेकर और 75 दिन को लेकर, जिसमें टोटल 28,635 कैंडिडेट ने इसके लिए वोट किया है। और इसमें सबसे ज्यादा जो वोट है वो आपके 60 दिन का कहा जा रहा है, यानी आपके टोटल 2 महीने का टाइम इसके अंदर मांगा जा रहा है। लेकिन अभी वापस जब आज इनका सुबह कमेंट मिलता है तो इनका कहना है कि 3/4 हिस्सा चाहते हैं कि सूचना सहायक टाइपिंग के लिए 60 दिन की प्रिपरेशन का टाइम मिलना चाहिए। हम आपको ठीक है एडिकेटेड यानी पर्याप्त समय देंगे, यहां पर इनका कहना है। अब पर्याप्त समय के अंदर देखो, यहां पर अभी भी बहुत कम चांस है कि आपके 60 दिन पर यह मामला मूव हो। ठीक है, अगर मान लो कि बोर्ड अभी बीच में कुछ दूसरे काम वगैरह को अटेंड करें तो वो इस टाइम को बहुत ज्यादा आगे खींच सकता है। लेकिन यहां पर आपके 30 से 45 के आसपास का टाइम आपको इसके अंदर दिया जाएगा, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो अपनी टाइपिंग को आप सभी कंटिन्यू रखिएगा। ये आपका जो टाइम है इसी को ही फॉलो करते हुए आपको टाइम दिया जाएगा अपनी टाइपिंग को कवर करने के लिए। और इसमें आपको पता होगा आपकी हिंदी की जो टाइपिंग है वो बहुत ज्यादा टफ मान सकते हैं। तो दिल्ली का जो साथी यहाँ पर आपके प्रैक्टिस करेगा वही यहाँ पर आपके इस बार जीत में रहने वाला है। क्वालिफाई करने में वैसे इसमें नंबर नहीं मिलेगा आपको इसको क्लियर करने का, लेकिन क्वालिफाई नेचर का होना इसके लिए जरूरी है। प्लस अगर आप सिस्टम असिस्टेंट में कर रहे हैं तो उसके लिए तो आपको पता होगा कि वहां पर आपके टाइपिंग के नंबर जोड़े जाएंगे जो कि आपके इंटरव्यू तक जाते जाते आपके स्कोर को हाई करने में भी आपका हेल्प करेंगे। ठीक है, तो अगर आप अभी भी अगर आप इसके अलावा कोई अगर क्वेरी जो है प्राप्त करना चाहते हैं इस चैनल के माध्यम से तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा। ठीक है, और इस टाइपिंग को लेकर जो है इन्होंने क्लियरेंस दिया है। वैसे रिजल्ट आपके 20 से 25 के बीच में जो है जारी कर दिया जाएगा। धन्यवाद।